विश्वर सर्वोच्च बृहत्तम गिरिशृंग माउंट एवरेस्ट। यार उच्च 29,029 फुट बा 8,848 मीटर अटे। माउंट एवरेस्ट चढ़ा एते सहज नुहे। एबे सुधा एही पर्वत को 300 रु अधिक लोके जाई सारिछंती। तेबे एही पर्वत रे एमिति एक रहस्य रहिछि जहा समस्तंकु डराउछि। कुहा जाउछि राति हेले एही पर्वतरु अति भयंकर शब्द आसुछि। एही शब्द एते जोर रे आसी थाए जे ताहा शह शह किमी दूर पर्यंत सुना जाई थाए। एही शब्द पछर रहस्य विषय जानिबा पई वैज्ञानिक माने अनेक रिसर्च करिसंती। जेतेबेले सूर्यास्त हुए सेतेबेले एही शब्द सुनिबाकु मिलिथाए। पर्वतर चारि दिगरु अलग अलग स्थानरु बरफ और भूमि भुसुड़िबार परी शब्द सुना जाए। राति रे एही पहाड़ जीवित परी काहेकि लगे, उच्च स्वर काहेकि सुना जाए, ताहा 2018 रिसर्च पूर्वरु केही जानि नथिले। 2017 रे नेपाल और जापान रो गवेषक माने हिमालय ग्लेशियर रो सेस्मिक एक्टिविटी उपरे रिसर्च करिबा आरंभ करथिले। सेमाने एक सप्ताह अधिक समय धरी एक खोला ग्लेशियर रे कंप करथिले। राति हेबा क्षणी सेमाने एक अजब स्वर सुनिबाकु पाइथिले। राति रे ग्लेशियर फाटुथिबार सेमाने देखिथिले। राति रे हेउथिबा थर्मल फ्रैक्चरिंग कारणरू सेही स्वर सुना जाउथिबार जांचरू प्रश्न होइतिला। तेबे तापमात्रार परिवर्तन रे विश्वर अन्य स्थान रे ग्लेशियर तुलन रे हिमालय ग्लेशियर रे काहेकि अधिक पड़ी थाए ताहा वर्तमान सुधा जणा पड़ी नाही। ब्यूरो रिपोर्ट, ट्राइडेंट टीवी।